एक मिनट तुमने मुझे एक किया मिनट ठीक है 3 2 2 1 गो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने डॉलन्स, ये पढ़ लो एक मिनट, ये डॉलन्स की वॉशिंग मशीन ले ली है DW 6100 जैसे 6100। कम जी क्या चल रहा है, ठीक ठाक हो? आज तो लोग कर रहे हैं स्टार्ट नाइट व्लॉग, आज नाइट रूटीन में व्लॉग स्टार्ट किया है। एक तो यार मोटर की आवाज़ उस टाइम हो रही है, तुम लोगों को दिखाते हैं। आज तुम लोगों को एक बहुत बड़ा सरप्राइज है और थोड़ा भला हो गया आपके लिए, बहुत बड़ा सरप्राइज, हमारे लिए सरप्राइज है। सॉरी मेरे लिए आपके लिए सही होना है क्योंकि हम आपको हमारी आज जिंदगी इंशाल्लाह बहुत बड़ी खुशी खुशी यही होती है क्योंकि आप इंसान है ना, पढ़ के खोले जरूर छोटी छोटी चीज भी दुनिया में चाहिए होती है, जिंदगी में चाहिए होती है, तो उसके लिए हमारे लिए खुशी होती है। सबसे पहले तुम लोग को दिखाते हैं, एक मिनट ठीक है 3 2 1 गो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने डॉलन्स, ये पढ़ लो एक मिनट, ये डॉलन्स की वॉशिंग मशीन ले ली है DW 6100 जैसे 6100 डॉलर्स और 10 साल की 10 साल की गारंटी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है ले ली है वॉशिंग मशीन। ये इसका एंट्रेंस है हो यानी कि फेस है, ये खुश बताती है। तो ये होता है, तुम लोगों को बताता हूँ, ये होता है इससे अगर कपड़े कम गंदे हो और इससे अगर ज़्यादा गंदे हो, इससे पानी निकलता है। और ये टाइमर है, ठीक है, 15 मिनट तक रहती है। और ये इससे पानी निकलेगा, हाँ जो भी हिसाब है हमें तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है वॉशिंग मशीन है और इसके अंदर गारंटी कार्ड था और ये निकाली देखिए यार, ये गारंटी कार्ड बड़ा सॉरी यार, एक मैनुअल बुक भी और गारंटी कार्ड भी है, ठीक है। और ये देखो यहाँ से पानी आता है और ये ऊपर से खोलते हैं यार, ये देखो ये पता क्या चीज़ है, तुम लोग कह रहे क्या चीज़ है, ये है अगर हमारे धागे वगैरह या कुछ टिप्पे वगैरह फंसते हैं वो इधर आ जाते हैं। टिप्पे कहाँ से निकल आए यार, एक मसाल है अपना को होना चाहिए था और नहीं अभी लग जाना ए बिस्मिल्लाह, ये लग गया, ठीक है। और ये जो पानी हम डालते हैं ना बड़े प्याना ये यहाँ से पानी डालते हैं, ठीक है। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाइप जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह वो लगा हुआ है और इसको कल निकालेंगे मशीन को, इसके अंदर पानी डालने वाला होता है। हाँ ना क्या इधर, हाँ एक वॉशिंग मशीन में होता है जो इसके अंदर पानी डालते हैं ना, वो वाला पाइप भी होता है। नहीं वो नहीं होता किसी मशीन में, तो वो ऑटोमेटिक में होता है अल्हम्दुलिल्लाह। ये तुम लोग सोच रहे थे कि वो लाइट बंद कर दो, तुम लोग सोच रहे थे यार आपने कैसे मशीन ले लिया, आपको उतरे और यानी कि सॉरी नगद ले लिए, ये इंस्टॉलमेंट पे लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इंस्टॉलमेंट पे ली है, मशीन ली है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आज खुशी है। हमारी जो आंटी हैं अगर वो देख रही है, हमारे व्यूअर्स देखने वाले देखिए हमें कैसी मशीन लिखी है और कमेंट में माशाल्लाह जरूर लिखिएगा। और इसी खुशी में आज हमने खीर बनाई है मीठा। सबसे पहले हमने ऊपर अपने आंटी अंकल को दी है, ठीक है, सबसे पहले गैस उनका हाथ होता है लेबर का और साथ वो आंटी बड़ों का हक होता है, बड़े ही है ना, ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आज खुशी की बात है, आज मेरे से व्लॉग ही नहीं किया गया, मैंने कहा मशीन आ रही फिर व्लॉग करते हैं क्योंकि यार असल में पता है बात होती है फिर बंदा टाइटर टॉपिक सोचता रहता है, सो कोई व्लॉग में ऐसा हो जाता है फिर हमें वो टॉपिक रखना पड़ता है। फिर हमने अल्हम्दुलिल्लाह हमने वॉशिंग मशीन नहीं ले ली है, बहुत खुश है। और ये देखें आप जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब मिलकर थे, आप खैरियत होंगे। तो आज का व्लॉग करते हैं एक स्टार्ट। जो आपने हमारी मशीन आज देखी है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक चैनल सब्सक्राइब और कमेंट करके लिखिएगा आपको कैसे लगी। ये सेकंड बात ये तुम लोग ये कह रहे हो यार, मैं बात करना भूल गया था, आप लोग कह रहे हो ये नगद मशीन किस तरह की है यार, ये नगद मशीन जो है ना ये अल्हम्दुलिल्लाह 28,000 और लगा दो जरा एक मिनट 28,000 रुपये की वॉशिंग मशीन है नगद, ठीक है। और ये इंस्टॉलमेंट पे समझो 50% और ऊपर लगा लो, ठीक है, वो या 50% 48 या 50% लगता है ऊपर और मार्जिन, तुम लोग समझ ही जाते हो उससे सियाने बंदे हैं कितना होगा उसको, ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा खुशी है मशीन की। तो ना मैंने कल ना दुकान पे जाके व्लॉग किया था अपना ना, दुकान का रिव्यू किया था, स्पॉन्सरशिप की थी अपनी दुकान की, खुद ही अपने शॉप की अपनी खुद ही स्पॉन्सरशिप की थी, ठीक है।
वो भी इंशाल्लाह आज वीडियो तुम अगर तुमने कल व्लॉग देखो दे ये वाला और तुम्हें पता लग जाएगा आज मेरी वीडियो अपलोड हो चुकी है। तुम लोग वो वीडियो देखना चाहते हो तो जाके देख सकते हो वो भी चैनल पे, ठीक है। अभी कोई सीन वगैरह होता है तुम लोगों से मिलते हैं। वेलकम बैक टू व्लॉग। यार अभी सुबह हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह जी, सुबह की दोपहर हो चुकी है और सेकंड बात ये हमने नान वगैरह ले आए हैं तो ना अल्हम्दुलिल्लाह हमने खाना है खीर और नान खाना है और आमना ने भी खाना है, ठीक है। तो ना हो हम खा लेंगे तुम्हारा भी, ठीक है, क्योंकि हमें भूख लगी है डबल। ओहो लाइट हमारी दी लाइट आई है और यार सुबह सोचते तो क्या करे फिर तो लोग नहीं किया, हिम्मत नहीं पा रही थी ना, मेरा चाय भी दिल किया वो उसमें मैंने छोटा सा क्लिप बनाया था एंड था वो ब्लॉग बहुत कम हुआ था, इस वजह से मैंने कहा यार नहीं यार तुम आज तो मज़ा नहीं आना, इसलिए हम लोग आज का ब्लॉग में उसमें डाल देंगे, ठीक है। और अभी हमारी खीर भी आ चुकी है यार, ओए होए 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 ऐसे ही खानी है प्लेट में और निकला चाचा, ओए होए ना क्या हो गया मम्मा फ्रिज में रखी हुई थी, हाँ मम्मा ने यार फ्रिज में रखी हुई थी, आप तो बड़ी मजेदार हो जाए। आज अंदर नहीं आना अभी नहीं आना, ठीक हो गया। और यार तुम लोग को सिंग वगैरह दिखाते हैं और मशीन को दिखाई नहीं तुम लोगों को, उस तो बाद तो बिस्मिल्लाह एक मिनट तो व्यूअर्स अभी ना मैंने कहा यार तुम लोग को मशीन दिखाते हैं ना, ठहर जाओ जरा ना, इसलिए बिस्मिल्लाह यार एक मिनट तुम लोगों को ये सही कर, ये देखो ये अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने मशीन वो मैंने डब्बा रखना मैं इसलिए कैमरा बंद किया, ठीक है। और ये देखो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बेहिसाब शुक्र है हमारी वॉशिंग मशीन देखो यार, और इसका जो पेड़ देखो अंदर से माशाल्लाह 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 यार माशाल्लाह नई चीज़ दिया बहुत ही खुशी है, ठीक है। और अभी तक जिसने हीरा व्लॉग को सब्सक्राइब किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लो यार, एक मिनट ऐसे ये भी रख मैं थोड़ा उच्च कर रहा हूँ यार हो ही गया टिक्की दे, ठीक है सही कर टिक्का टिक दे, ठीक है। तो ऐसे रख दिए बाद में सर्टिफिकेट कर लेते हैं और अभी यार खाना खाने लगते हैं फिर तुम लोगों से मिलते हैं, अभी तो बहुत ज़रा भूख लगी हुई है, ठीक है। और ये मोटर भी लगानी, हाँ मोटर भी लगानी है, पहले नलका खोलना है, ठीक है, फिर क्या खोलना है मोटर लगानी है, मैं खोलने लगा, ठीक है। चलो मोटर लगा ले पानी चेक कर ले पानी आ जाए फिर हम लोग से मिलते हैं थोड़ी देर बाद। वेलकम बैक टू व्लॉग। यार हमारा अल्हम्दुलिल्लाह दराज से आज पार्सल आया है और ओपनिंग मैं करूं व्यूअर्स को खाना है, ठीक है कर ले, ठीक है। मम्मा ने कहा था मैंने करनी है, मैंने कहा मैंने करनी है ओपनिंग, ठीक है यार। ये देखो और निकला ये निकल आया। ये सबसे पहले ये लिखा होता है कुछ मैं लिखा होता है, ये मेरा पर्सनल चीज़ है, ये मैं तो नहीं दिखा सकता। मेरा एड्रेस लिखा होता है, मेरा नाम और नाम तो आप तो पता ही है, मेरा एड्रेस लिखा होता है, मेरा पर्सनल नंबर लिखे होते हैं हमारे फ़ोन नंबर, ठीक है यार। ये मैं ओपन कर लूँ तुम लोगों से मिलते हैं जी। व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी कॉफ़ी मंगवा ली है, देखो मजाक कर रही है तुम लोगों से, ये हमें ना उस कंपनी की तरफ से हमें चाय साशे फ्री मिला है, ठीक है। और ये जो कॉफ़ी है ना एंड 3 एंड 2 एंड 1 ये जा ये हमारी कॉफ़ी, ओए ये हमें सेल में मिली है 25 ग्राम कॉफ़ी है और कितनी है बड़ी है, सही है। इतनी बार वैसे बन रही 25 ग्राम मम्मा देखते हैं। ये मैं तुम लोगों को खोल रहा हूँ, ये बहुत प्रोफेशनल कॉफ़ी है, ये 1000 रुपये वाली है कॉफ़ी और जो हमें मिली है कितने की 310 थी, ठीक है। किराया डाल से 310 रुपये दी पड़ी या किराया नहीं डला तो जो भी है, ठीक है। ये तुम लोग भी मंगवा सकते थे, हमने तो फ़ायदा उठाया है, सेल थी दराज के
दराज की जो सेल होती है वो 1 नंबर सेल होती है, दराज वाले भी 1 नंबर होते हैं। उन्होंने ये हमें देखो यार ये पार्सल जो है ना हमें बिल्कुल सही और 1 नंबर पार्सल भेजा हमें, ठीक है। और ये देखो यार, तो इसलिए मैं कहूँगा तो जो भी चीज़ें हो टाउन में चीज़ें लेना चाहते हो तो मैं नहीं पता स्टोरों में फजूल ढूंढने से अच्छा है दराज पे जाओ, दराज पे जाकर अपना प्रोडक्ट सर्च करो, उसमें सेल्स लगी रहती है पूरा साल ही, वैसे वैसे आपको सेल्स मिलती है। और जब ये आए ना याना ये हैप्पी न्यू ईयर से सेल्स है, ये तो फिर कमाल सेल्स करते हैं वो। देखो यार इतनी अच्छी, अब इनको ट्राई करेंगे हम लोग, हमें इतना मज़ा आता है पीते साथ। आज हम अभी इसका ना कॉफ़ी फिर ट्राई करें, रात को ट्राई करें, अभी करते हैं हम लोग कॉफ़ी ट्राई। और तुम लोगों से मिलते हैं कॉफ़ी पे, मोबाइल मेरा चार्ज हो जाए और फिर तुम लोगों से मिलते हैं कॉफ़ी बार। जी व्यूअर्स अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारी जो चाय है वो पकती आ चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और ये फाइनल यहाँ हमारे घर पे चाय पड़ी थी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन हमने जो साशिया पड़ी ना हमने उनसे चाय बना ली। हमने कहा यार चेक तो करे, फ्री साशिया है, तो अभी हम पी के चेक कर रहे हैं, आप लोगों को बताते हैं और ये कैसी चाय है और क्या है, ठीक है। और कॉफ़ी भी बहुत अच्छी है ये, और ये बहुत अच्छी कॉफ़ी है। बाकी आप रात तो ये कल टेस्ट कर चेक करेंगे, आमना जो है वो सही है। ये देखो यार, ये देखो आज लाड़ियाँ खाड़ियाँ स्कूल हो गया, ये ऐसे हो गई है जैसे पता नहीं बहुत इसमें बड़ा कोई काम किया है, बहुत बड़ा कोई पहाड़ खोला है ऐसे ये आती है, बस कमाल बच्चा है, ठीक है। मैंने हजत किया, छोटी बच्ची है, ठीक है। और आप लोगों ने सेकंड बात ये है आजकल के दौर में ना जैसे महंगाई है और जैसे है, तुम लोग तो ये चीज़ बताता चलो, जैसे हम लोग यूट्यूब पे काम कर रहे हैं ना, वैसे ही एक आजकल एप्लीकेशन आई हुई है मर्कर्स ऐप्स, और ये है एप्लीकेशन है, और इन पे आप जाके बहुत अच्छा काम कर सकते हो। जैसे आपको पता है आप दराज पे अकाउंट बनाते हो और अकाउंट बना के आप दराज से यानी कि पैसा कमाते हो, ठीक है। दराज से आप लोग यानी कि बहुत आसानी से और अकाउंट खोलते दराज पे, अकाउंट खोलते फिर आप लोग आगे अपनी प्रोडक्ट्स लगाते पैसा कमाते हो, ठीक है, क्योंकि आप पैसा लगा इन्वेस्ट करते हो, ये ज़ीरो इन्वेस्टमेंट पे, यानी कि दरा वो बड़ा वो जो है ना बड़ मर्कर्स है वो खुद ही प्रोडक्ट देती है, उस पर आपने प्रोडक्ट उसका स्क्रीन शॉट खींचना होता है, उसका जो रेट है वो आपने अपना नफ़ा लगाना होता है, वो भी आप एप्लीकेशन से काम कर सकते हैं, 100 लगाएं 200 लगाएं, वो प्रोडक्ट के हिसाब से होता है। सेकंड बात जो है वो बहुत ज़रूरी बात है, आप डिलीवरी चार्ज आप नहीं देना, वो भी मरकज़ है भी कर, आपने कस्टमर ढूंढना है, आपने तो वो आएगा आपके पास, उसको आपने ये करना है, आपने उसको कहना है यार वो आपसे आके प्रोडक्ट खरीदे थे, आपने उसको कहना है मेरा प्रोडक्ट है, वो आप कस्टमर आके खरीदेंगे, वो कहेंगे आपने क्या करना है, आपने जाना है उसी एप्लीकेशन में, वहाँ पे जाएगा वही प्रोडक्ट सेट करना है, वहाँ पे उस पर कहते हैं अपना प्रॉफिट रखते और वो प्रोडक्ट सेल कर देंगे। आपने जो भी एड्रेस लिखना है, आप जैसे ऐड टू कार्ट करेंगे आपने बस एड्रेस आएगा सारा लिखना है, वो अपना एड्रेस लिखना है, वो लिखना है जो कस्टमर का, वो जो मरकर साहब है वो भी उधर जाकर डिलीवरी करेगा, ठीक है। अगर वो कस्टमर नहीं उठाता ऑर्डर, उस पर भी ना आपको टैक्स ना आप जुर्माना भरना है ना आपको कुछ पढ़ना है, आपने सिर्फ आपको जो नफ़ा है वो आपको मिल जाएगा। अगर आपका ऑर्डर चला गया, अगर ना गया वो मरकज़ है भी जिम्मेवार है, यानी कि मरकज़ है भी कोई आप जुर्माना से डाल दिया नहीं, ये ऐसा कोई मसला नहीं है। और जो सबसे बड़ी बात है, अगर हम जितने भी ऑर्डर करें या 1 करें 2 करें या हम जितने भी करें, उनका जो प्रॉफिट होता है वो हम इजी पैसा जैस कैश और बैंक अकाउंट से निकलवा सकते हैं, सबसे बड़ी सहूलत है, ठीक है। और ये मैं बिल्कुल मुफ्त में स्पॉन्सरशिप कर रहा हूँ, ठीक है। पर ये एक चीज़ ये कहते हैं यार जो तुम लोग एप्लीकेशन बता यार, अगर तुम लोग मेरी ये वीडियो देखो और प्लीज़ मुझे काट देना यार, जैसे तुम लोग स्पॉन्सरशिप कर रहे हो वैसे मुझे काट देना स्पॉन्स, ठीक है। और आपसे मिलते हैं चाय के बाद, ठीक है यार। हमें इतना बोलना नहीं आता, नई नई ब्लॉगिंग है इसलिए हम लोग से बात करते हैं, अगर कोई बात बुरी लग जाए कोई मसला हो, यार नाम ना आया मरकर साहब था, ठीक है। मरकज वाला तो तुम लोग ये वीडियो देख रहे हो, मुझे भी करना है, मेरा भी कैसे करना है, जैसे तुम लोग का काम किया वैसे मेरा काम भी करना है, ठीक है। इंशाल्लाह मिलते हैं हम चाय के बाद। और अदर तुम लोग ये एप्लीकेशन है ये कोई नहीं है हमें
या हमने किसी के लिए बनाया, किसी मकसद के लिए बनाया अपने लिए, वो सिर्फ आपको ये बताया। अगर आप घर में वेले बैठते हो, अगर आपकी तरीका है बेचने का प्रोडक्ट्स, आप ऐसे प्रोडक्ट्स बेच के अपना नफ़ा अपने आप तो घर चला सकते हो। आज के दौर में इतनी महंगाई है तो हर बंदा काम नहीं, यानी हर बंदा मुश्किल हुआ है। वो आप अपना ऑनलाइन काम करें, जिससे बस मोबाइल है वो तो मोबाइल चलाता है, वो तो मोबाइल सिर्फ चलाता है, यानी कि काम कुछ नहीं करता। यानी कि वो बस बात है कि ये दिया नहीं जी, ये मोबाइल का मॉडल नया आ रहा है, ये इसका मॉडल नया आ रहा है, ठीक है। ये नहीं, जब से तुम लोग नेट पे आए हो, कमाओ, कुछ करो, कि ये एक आजकल ऐसा दौर है, ये कल तो, हाँ जी मैं आ रहा हूँ 1 मिनट, ये आजकल ऐसा दौर है, ये कल तो बहुत काम आता है। आज के दौर में हम हर बंदे को देखते हैं मोबाइल पे बिजनेस है, मोबाइल लोग यार। अभी देखो हमने गत्ता लगाया, हवा बहुत ज्यादा आती थी, और ये कड़ी यहाँ पे लगी हुई थी, यहाँ पे लगाई है, और बार वाले यहाँ पे कितने लगाए हैं, 2 महीनों से देख रहे हैं। अरे सॉरी, एक यहाँ पे कितना लगाया है, एक यहाँ लगाया है, और बहुत काम की, और सौदा भी ले आया सारा घर वगैरह का, ठीक है। आज आज हम ना बड़ी मुश्किल से उठी है, चाय भी इसने ठंडी करके पी है। तो अभी सेकंड बात ये है, आज हम तो सेटिंग वगैरह करते हैं सारे गाड़ी वगैरह की, सारी की। भाई मम्मा एक आइडिया सोच रही है। क्या? मम्मा कह रही कल ना ये सोफा भाई वो ये टेबल इधर ही पड़ा रहे, इस टेबल में भी नाश्ता कर लेते हैं, दोनों टेबल इधर ही है। हाँ ये मम्मा तो बड़ा बढ़िया सोचे माँ जी। मैंने मम्मा को कहा मम्मा इधर भी आ सकते हैं, देखो ना कितनी ले लेगा। नहीं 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 माँ ना मम्मा, चलो ना मम्मा, जिस तो जगह ना मिली है उसमें बैठ भी जाएगा, शुक्र करेगा जगह मिली है। हाँ। क्यों भी वर्ड सही क्या रहा, क्योंकि जिस यार आमना भाई तो ऐसे, आमना आप भाई तो ऐसे कहते हैं क्या चीज। हाँ जी ले आइएगा सोफा। आप देखो ना, आप बेड गरम रहेगा है। क्या है? आजा उठ जा सर बिस्मिल्लाह यार, पहले कुर्सियों को इधर ले आओ। ओके व्यूअर्स, ये स्टार्टिंग मेरा कर लेते हैं, हम मिलते हैं दोबारा। जी व्यूअर्स, वेलकम बैक टू व्लॉग। यार अभी देखो हमने सोफा इधर रख दिया, और ये भी जगह आगे कर ली है, ठीक है। हाँ जी मैं रख लेता हूँ, ये देखो ठीक है। और ये इधर की कुर्सियाँ वगैरह जो है ना, ये हम रख लेते हैं इधर। अच्छा इसको इसके नीचे कर यार रिवर्स, ये देखो यार, ये मैंने कुर्सियाँ इधर रख दी है, ठीक है। वैसे मम्मा मैं इधर पता क्या सोच रहा हूँ, मम्मा जी मैं इधर ये सोच रहा हूँ, अल्लाह पाक हमें दे ना तो ना इधर वो होना चाहिए, वो जो जैसा गोबे भाई के पास है, उस्मान भाई के पास है, कॉफी टेबल, ये बड़ा सूट करना है इधर, जहाँ पे हम सोफा और कुर्सियाँ पड़ी हुई है। हाँ। इधर ही पड़ा कॉफी, एक इधर, हाँ इधर कुर्सी, ये बड़ा नाश्ता जो मर्जी बैठी। हाँ। वैसे मम्मा पापा ये बड़ा सुकून है, हम भाई सकते थे वो सोफे में बैठ के नाश्ता कर लेते थे, अब वो कुर्सी में बेचारे बैठेंगे। कोई मसला नहीं। ये यूपीएस की स्टाइल भी, इस तो भी खाने लगाते हैं, और दोनों से मिलते हैं, और कोई सीन होता है तो मम्मा दिखाते हैं, मम्मा भी चावल बना रही है, और दोनों से मिलते हैं थोड़ी देर बाद। वेलकम बैक टू व्लॉग। यार अभी हम लोग हमारे अल्हम्दुलिल्लाह चने वाले चावल जो हैं पक चुके हैं, ये देखो यार, ओए माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू, और ये भूख भी लगी है देखते, ठीक है। वो नहीं दिखाया हमारी आंटी ने हमें हलवा भेजा, अभी हमने तो खा लिया, आमना सोई भी थी, आपको पता है, तो ना मम्मा और मैंने खा लिया, तो पापा तो मैंने, अब पापा ने भी अभी खाया और आमना ने भी खाया। अब हम चने वाले चावल खाने लगे हैं, ठीक है। तो आमना देखते हैं क्या कर रही है। आमना आप क्या कर रही हैं? टेस्ट याद कर रही हैं। अब अभी रफ कॉपी में लिखने, ठीक है व्यूअर्स। अब देखो इससे आमना तो ना, नहीं इससे आमना तो प्यार करते हैं हम लोग, ऐसे अच्छा ठीक है नहीं ये प्यार नहीं हुआ, कैसे होता है प्यार? पागल हो प्यारा बच्चा। ऐसे नहीं चला पता।
देखा हमारा हथौड़ा है, हथौड़ा थोड़ा सा। अच्छा मेरे पास इससे बड़ी थोड़ी है। चलो मुझे भूख लगी है, ये छोड़ो खबरें। हम लोग खबरें सुन रहे हैं। मैं इसलिए आवाज नहीं सुना रहा या कुछ नहीं सुना रहा क्योंकि कॉपीराइट कोई ना आ जाए, ठीक है। ऊपर इसलिए टीवी नहीं दिखाता, ठीक है। कोई कॉपीराइट आ जाए, मैं यूट्यूब पे बोले हैं इधर से कड़क किने कड़काया है? मैनू आप तेरे कमरे बाहर हो गया। मैं तो जमीन पे कभी ऐसे चुक्कर ले मारा जी, मैं दूर रखता हूँ। क्या चीज कह रही हो? क्या कह रही हो? दुआ किस लिए करवा रही पापा से? पेपरा से सारा साल अल्लाह याद नहीं आता नु आमना नु पेपरा वक्त दुरूद शरीफ तू पढ़े है? तू भाई कहते हैं बेटा, भाई कहते हैं भाईजान। इतने भी मिट्टियां नहीं कितने काम चल ओए ओए यार खाना आ चुका है। और आंटी अगर आपने हमें सब लाइक भी करना है, हमारी ये वीडियो बड़ी मेहनत से बनती है वीडियो, और आपने भी लाइक करना है, सब्सक्राइब भी करना है क्योंकि हमारी आंटी ने हमें सब्सक्राइब किया हुआ है। और आंटी ये देखो यार चने वाले चावल, व्यूअर्स आप भी देखो। तो ये चने वाले चावल खा पी लें तो तुम लोगों से मिलते हैं। अभी बड़ी भूख लगी है, ठीक है। अभी हमने खाना खा चुके हैं और आमना ये बैठी हुई है, ठीक है। आमना बैठी हुई है और हम लोग अभी देखिए यार तो ना दूध उबाल रहे हैं, ठीक है। और दूध चाय हमारी बन रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और आज तक लोग जो है वो मैं आ रहा हूँ यहीं पे एंड उम्मीद करता हूँ आप सबको हमारा जो व्लॉग है पसंद आया। जब व्लॉग पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।